हेलो नमस्ते सत श्री अकाल। मैं हूं वन एंड ओनली आदित्य और आज की इस वीडियो में मैं क्विक अनबॉक्सिंग करने वाला हूं। स्पीकर जो हैं लॉजिटेक Z120 मैंने मंगवाए थे क्योंकि मेरे लैपटॉप के साउंड इतने अच्छे नहीं हैं। वैसे अच्छे हैं पर फिर भी उतने अच्छे नहीं हैं सुनने के लिए। तो मैं इनकी क्विक अनबॉक्सिंग करता हूँ आपके सामने और देखते हैं। अभी तक मैंने भी नहीं खोला है तो धीरे धीरे खोलेंगे। तो ये रहे सारे बिल वगैरह और कागज़ और ये इसमें पानी भर के है बस एयर थी उसमें और कुछ नहीं था। तो ये रहा हमारा फाइनल डिब्बा और उसके बाद इसमें कुछ भी नहीं है। इसको कर देते हैं साइड में। तो ये है स्पीकर Z120। इस प्राइस रेंज में ये स्पीकर जितने रिव्यूज़ वगैरह मैंने देखे थे सबसे अच्छे हैं तो मैंने इनको ऑर्डर किया। वैसे काफ़ी जल्दी मंगा लिया मैंने, इतना भी नहीं सोचा। तो ये देखते हैं क्या है अंदर डब्बा। अब मैं इनको अंदर खोल लेता हूं। तो ये फाइनली ये डिब्बे में से निकलने के बाद ऐसे दिखते हैं। काफ़ी ज़्यादा अच्छे दिखने वाले हैं और आपको पता हो तो ये USB पावर्ड है और ये रही इनकी ऑक्सिलरी केबल और इसमें एक वॉल्यूम कंट्रोल का ये है नॉब। उसके बाद ये LED है। लग तो अच्छे रहे हैं, अब सुन के 1 मिनट देखते हैं कैसे लगेंगे। और हाँ, इसमें एक पीछे ये चीज़ भी है कि इसमें आप वायर बाइंड कर सकते हैं और उसके बाद इसमें उनको अटका सकते हैं ऐसे करके। तो अगर कहीं आपको कम वायरिंग की ज़रूरत है तो आराम से इसमें पीछे वायरिंग करने की सुविधा उपलब्ध है। तो उसके अलावा ये जो है USB पावर्ड है। तो आपका जो लैपटॉप है अगर उसमें 2 ही पोर्ट हैं USB वाले तो आपको काफ़ी दिक्कत आ सकती है। उसका एक अल्टरनेट ये है कि आप किसी चार्जर में इसको लगा सकते हैं। वो डिफ़ॉल्ट है, मतलब आप उसको कर सकते हैं, एक बार ट्राई अल्टरनेट हो सकता है वो आपके लिए। बाकी बाय डिफ़ॉल्ट तो इसमें लगाना ही है आपको। हाँ, तो मैं एक बार लगा के और आपको सुना के दिखाता हूँ 1-2 कुछ म्यूज़िक तो आइडिया लगे। वैसे मैंने सुन लिया इसे और मुझे जो इसका बेस इतना अच्छा नहीं लगा। बाकी जो वोकल क्वालिटी, मतलब अगर वोकल अगर सुने और तो उसमें तो काफ़ी सही लगे मुझे। पर यह है कि बनाने वाले हम तो उसमें हमें जो लोग म्यूज़िक बनाते हैं उनको स्पीकरों से ज़्यादा उम्मीद होती है। पर ठीक है, पैसों भी ज़्यादा फेंकने पड़ेंगे। अगर किसी को अच्छी क्वालिटी चाहिए तो पैसे भी उतने अच्छे। पर मैंने ये स्पीकर स्पेशली म्यूज़िक सुनने के लिए लिए थे लैपटॉप से। तो मैं चला के दिखाता हूँ एक बार बीट कैसी साउंड करती है इन स्पीकरों में और उसके बाद बाकी बातें करेंगे। तो अभी वॉल्यूम बिल्कुल कम है, ये मैंने एकदम फुल कर दी। तो हम जो बनाने वाले लोग हैं वो सोचते हैं स्पीकर सब बेस रिस्पॉन्स भी दे उतना अच्छा, मिडिल भी उतनी अच्छी है, ट्रेबल भी दे। पर तो पैसे खर्च करो, स्टूडियो मॉनिटर ही लेना पड़ेगा उसके लिए। ये बात मैं खुद को भी बोल रहा हूँ। पर स्पीकर की कीमत के हिसाब से उसकी साउंड की क्वालिटी को जज करना आना चाहिए हमें। तो उस हिसाब से देखा जाए तो इसकी बिल्ड क्वालिटी काफ़ी अच्छी है और केबल की लेंथ भी अच्छी है और क्वालिटी भी अच्छी है। बस एक चीज़ इसमें ख़राब है कि ये जो स्पीकर का पोर्ट है वो ओपन है। अगर कुछ चुबा दिया तो बस ख़त्म, उसके बाद स्पीकर अजीब सी आवाज़ आने लग जाएगी। बाकी स्पीकर की बिल्ड क्वालिटी वगैरह सब मस्त है और कोई टेंशन वाली बात नहीं है। इस स्पीकर को आप ले सकते हो, इस रेंज में काफ़ी अच्छे हैं। तो ये जैसे हाई फ्रिक्वेंसी इसमें ज़्यादा है तो ये अच्छा साउंड करेगा। जैसे डिस्टेंस लगभग इतनी रखी है मैंने, तो आप अंदाज़ा लगा सकते हो लगभग इतनी डिस्टेंस है। तो ये जैसे बेस में थोड़ा सा अजीब सा फटा जैसे होता है उस टाइप का साउंड आ रहा है।
तो बेस उतना अच्छा नहीं है, बाकी सब चीज़ें ठीक हैं। अब जज आपको करना है। मेरे हिसाब से तो ये स्पीकर ठीक है, पर थोड़ा सा प्राइस ज़्यादा है। 200-300 रुपये अगर कम होता, जितने मैंने लिया है, ये मुझे पड़ा है ये लगभग 899 रुपये का। वैसे ठीक है जो भी है। उसके अलावा ये ब्लूटूथ स्पीकर नहीं है, इसमें ब्लूटूथ नहीं है फंक्शन, तो ये सिर्फ USB से प्ले होगा। तो कुछ क्वेश्चन वगैरह है तो एक बार कमेंट सेक्शन में मेरे से पूछ सकते हो आप। और बाकी ये स्टे ट्यून, कीप सपोर्टिंग वन एंड ऑल आदित्य, पीस।